गई थी ये दोस्त को दीवाना पर मैं देखा होगा फोन लेकिन आप चला ठीक है। यहाँ ज्यादा बर्फ है भाई? नहीं ज्यादा तो नहीं हाँ। है तो इतनी यहाँ थोड़ा ठंडा होगा फिर। अच्छा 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 तो जितना बस सबसे ज्यादा हमारे घर के ऊपर होती है। अच्छा अच्छा। वहाँ पर देवदार ज्यादा है ना, हाँ। और वहाँ से जैसे बारिश होती है वो घूमता रहता है। ये तो ऊपर से आया दिखे यहाँ ये इन्होंने